कर रहा हूँ सेमीकंडक्टर के बारे में। सेमीकंडक्टर मीन्स होता है आपका अर्धचालक। आपको जैसे पता है इसका मीन्स क्या होता है, अर्धचालक, मतलब जो आधा चालक है, ठीक है, वो अर्धचालक है। दो प्रकार के होते हैं आपके, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर और एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर वो होते हैं जिनकी अंतिम कक्षा में 4 इलेक्ट्रॉन हो। देयर आर 4 इलेक्ट्रॉन इन लास्ट ऑर्बिट सेल, ठीक है, तो वो हो गया आपके इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, जिसकी अंतिम कक्षा में 4 इलेक्ट्रॉन है, वो आपके हो गए इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। इसे हम लोग प्योर सेमीकंडक्टर ही बोलते हैं, क्योंकि इसमें कोई भी डोपिंग नहीं होती, ये प्योर फॉर्म में होते हैं। चूंकि इसमें कोई डोपिंग नहीं होती, इसीलिए हम इसे अनडोप्ड सेमीकंडक्टर भी कहते हैं। तो आपको बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए, ठीक है। 4 इलेक्ट्रॉन, ये कौन कौन से होते हैं? ये 4 एक ग्रुप के समूह होते हैं, कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, टिन, लेड। ये अक्सर पेपर में पूछा जाता है कि 4th ग्रुप के समूह कौन से हैं। इसमें बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, तो आपको पता होना चाहिए। अब इसमें जो कार्बन होता है, ये एक सेमीकंडक्टर तो है, लेकिन इसे सेमीकंडक्टर की दृष्टि से हम लोग कोई डिवाइस बनाने में इसका उपयोग नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि ये जो कार्बन है, इसका एनर्जी गैप 1.48 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ज्यादा होता है, सॉरी 1.58 इलेक्ट्रॉन वोल्ट इसका, ठीक है। तो आपको ये क्लियर हुआ होगा। चलिए, इसके बाद मैं डिस्कस करता हूं एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर क्या होता है? जब इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर में आप इम्प्योरिटीज ऐड करते हो तो वो एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर कहलाता है, यानी कि वो आपका एक डोप्ड सेमीकंडक्टर बन गया। यानी कि डोप्ड सेमीकंडक्टर बन जाने का मतलब ये है आपने इम्प्योरिटीज ऐड कर दी। इम्प्योरिटीज आपकी दो प्रकार की, एक ट्राइवेलेंट इम्प्योरिटीज, एक पेंटावेलेंट इम्प्योरिटीज। जिनकी अंतिम कक्षा में 3 इलेक्ट्रॉन होते हैं वो ट्राइवेलेंट है, जिनकी अंतिम कक्षा में 5 इलेक्ट्रॉन होते हैं वो पेंटावेलेंट है। ट्राइवेलेंट इम्प्योरिटीज जब हम मिलाते हैं तो इसमें कौन कौन से एलिमेंट आते हैं? बोरोन, एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडियम, थैलियम, ठीक है। इसी प्रकार से जो पेंटावेलेंट होते हैं वो उनके अंतिम कक्षा में 5 इलेक्ट्रॉन होते हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस, आर्सेनिक, एंटीमनी एंड बिस्मथ, ठीक है। तो ये आपके अगर पेंटावेलेंट। चलिए मैं यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ ट्राइवेलेंट इम्प्योरिटीज में। ये जो होते हैं ट्राइवेलेंट इम्प्योरिटीज में आपको होल प्राप्त होते हैं, मेजॉरिटी कैरियर होते हैं, एक्सेप्टर आयन कहलाते हैं, पी टाइप और पॉजिटिव टाइप सेमीकंडक्टर है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन्स कम फ्रॉम कंडक्शन बैंड टू वैलेंस बैंड, ठीक है। इसी प्रकार से अगर पेंटावेलेंट की बात करूं तो नाइट्रोजन, फास्फोरस, एंटीमनी, बिस्मथ, आर्सेनिक इसमें ये आता है। इसमें पेंटावेलेंट में आपको इलेक्ट्रॉन मिलते हैं, या आपके मेजॉरिटी कैरियर में होते हैं, ठीक है। ये डोनर आयन होते हैं और एन टाइप सेमीकंडक्टर होते हैं, दैट्स व्हाई इट इज अ नेगेटिव टाइप सेमीकंडक्टर, क्लियर। एंड ये इलेक्ट्रॉन इसमें मूव होते हैं फ्रॉम कंडक्शन बैंड टू वैलेंस बैंड। तो कंडक्शन बैंड टू वैलेंस बैंड। तो आप पूरी वीडियो को बहुत अच्छे से क्लियर करिएगा। इसमें मैं बहुत ही डीपली आपको एक बेसिक सा डिस्क्रिप्शन दे रहा हूँ सेमीकंडक्टर के बारे में नॉर्मली, ठीक है। पी टाइप सेमीकंडक्टर में मेजॉरिटी और माइनॉरिटी कैरियर की अगर बात करूँ तो मेजॉरिटी कैरियर मोबाइल चार्ज कैरियर होते हैं, माइनॉरिटी कैरियर इमोबाइल चार्ज कैरियर होते हैं। और एन टाइप में बात करूँ तो इसमें भी मेजॉरिटी कैरियर होंगे वो इलेक्ट्रॉन होंगे, नेगेटिव चार्ज कैरियर कहलाएंगे, और आपके जो इमोबाइल आयन है वो पॉजिटिवली चार्ज कैरियर होंगे और होल्स कहलाएंगे। तो इस प्रकार से मैं कह सकता हूँ, ये मैं पी टाइप और एन टाइप सेमीकंडक्टर में मेजॉरिटी कैरियर की अगर बात कर रहा हूँ तो पी टाइप सेमीकंडक्टर में मेजॉरिटी कैरियर पॉजिटिवली चार्ज आयन होता है, एन टाइप सेमीकंडक्टर में मेजॉरिटी कैरियर नेगेटिवली चार्ज आयन। क्लियर हो गया होगा आपके बेसिक सा पॉइंट जो मैंने यहाँ पे पहले से मैंने बच्चों को डिस्कस किया था। तो आपको सोचा एक बढ़िया सा वीडियो बना दूं जिसमें आपको एक भी इसकी छोटी सी एक जानकारी मिल जाए। देखिए सेमीकंडक्टर में हम लोग क्या एंट्रेंस में इम्प्योरिटीज मिला रहे थे। जब आपने इम्प्योरिटीज मिलाई वो बन गया एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर, यानी कि डोप्ड सेमीकंडक्टर। एक इम्प्योरिटीज बराबर होता है 1 मिलियन एटम्स ऑफ इम्प्योरिटीज, ठीक है। तो 1 मिलियन एटम का मतलब आप ऐसा बोल सकते हैं एक इम्प्योरिटीज एटम मींस हो गया आपका 1 मिलियन, यानी कि 10 लाख आपने एटम इसमें मिला है, क्लियर। चलिए अब मैं यहाँ पे मैंने पर्टिकुलर एक नोट लिखा हुआ है, जैसे अनडोप्ड सेमीकंडक्टर, लाइटली डोप्ड और हाईली डोप्ड। क्या अनडोप्ड मींस हो गया इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर। तो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर आपको पता है एक इंसुलेटर की तरह बिहेव करेगा, तो इसमें R प्रोपोर्शनल टू 1/T, ये नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट होता है। लाइटली डोप्ड सेमीकंडक्टर R प्रोपोर्शनल टू T, ये पॉजिटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट की तरह काम करता है, ये कंडक्टर की तरह बिहेव करेगा। अनडोप्ड था वो इंसुलेटर की तरह बिहेव कर रहा था। हाईली डोप्ड सेमीकंडक्टर की अगर मैं बात कर रहा हूं तो ये आपका एक नेगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट पुनः हो जाएगा,
ठीक है। तो R प्रोपोर्शनल टू 1/T इट इज एक्ट एज अ इंसुलेटर, ये इंसुलेटर की तरह वापस काम करेंगे। तो आपको क्लियर होना चाहिए, पेपर में पूछते हैं कि अनडोप्ड सेमीकंडक्टर में टेंपरेचर का क्या प्रभाव पड़ेगा, तो इंट्रिंसिक आपसे पूछा है अनडोप्ड सेमीकंडक्टर यानी कि इंट्रिंसिक की तरह काम कर रहा है, टेंपरेचर बढ़ाने पर रेजिस्टिविटी कम हो जाएगी, रेजिस्टेंस कम होगा, कंडक्टिविटी बढ़ेगी। इसमें क्या होगा, टेंपरेचर बढ़ाने पर रेजिस्टिविटी बढ़ेगी, कंडक्टिविटी कम होगी, टेंपरेचर बढ़ाने पर इसमें रेजिस्टिविटी कम होगी, कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी। तो ये आपके बेसिक से ये पॉइंट है। क्लियर हुआ होगा आपको सेमीकंडक्टर आई थिंक। ओके दोस्तों, तो यहाँ पे मैंने डिस्कस पूरा सेमीकंडक्टर के बारे में किया, हम कार्बन का यूज क्यों नहीं करते, ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें हो गया आपका। अब मेन क्वेश्चन इसमें है कि पी टाइप और एन टाइप सेमीकंडक्टर इलेक्ट्रिकली कैसे कार्य करते हैं। तो पी टाइप सेमीकंडक्टर इंडिविजुअली इज अ इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल और एन टाइप सेमीकंडक्टर आल्सो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल।